आज की इस वीडियो में नाज़रीन आप जानेंगे नज़ला खांसी ज़ुकाम के लिए जो कि बहुत अच्छी जो टिप्स आज मैं बताऊंगी और ये बहुत अच्छा नुस्खा आप इस्तेमाल करेंगे इंशाल्लाह ताला आपके बच्चों को, आपके बड़ों को और बूढ़ों को खांसी नज़ला ज़ुकाम से हमेशा के लिए जान छूट जाएगी। आप सोच भी नहीं सकते थे कि इतनी जो किचन में आपकी जो चीज़ें पड़ी हैं इतनी कारआमद भी हो सकती हैं। तो आइए जानते हैं कि आपने क्या चीज़ें लेनी और इसका इस्तेमाल किस तरह करना है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं बाजी परवीन और आप देख रहे हैं बाजी परवीन हेल्थ एंड ब्यूटी टिप्स। तो नाज़रीन, जैसा कि नज़ला ज़ुकाम खांसी का आजकल मौसम शुरू हो चुका है, बहुत ज़्यादा सर्दी भी बाज़ शहरों में हो गई है, तो उसमें जो है बहुत ज़्यादा सबसे पहले हमला नज़ला ज़ुकाम खांसी का ही होता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा जो है बच्चों की बड़ों की तबीयत ख़राब हो जाती है और डॉक्टरों के पास रश लगा होता है कि हमें दवाई अच्छी से अच्छी मिल जाए और हम जल्द सेहतयाब हो जाएँ। तो अब आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं, आप घर बैठे अपना इलाज अच्छे से अच्छा कर सकते हैं। आप फ़ायदा होगा आपको बहुत ज़्यादा, आप इस्तेमाल करके देखेंगे तो आपके घर में ही जो है सुकून मिलेगा और खुश होंगे बच्चे के। ये बहुत अच्छा नुस्खा हमें मिला कि हमारी खांसी को आराम आ गया, जो कि बहुत ज़्यादा रात के टाइम जब हम लेट जाते हैं तो उस वक्त हमें बहुत ज़्यादा खांसी उठती है। तो इससे पहले कि मैं आपको ये बता दूं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को ज़रूर लाइक करें। अगर आपको कोई बीमारी है तो बराए मेहरबानी तफसील से लिखा करें, जैसे आपकी उम्र कितनी है, मर्ज कितना पुराना है, आपने डॉक्टर को दिखाया या नहीं दिखाया, साथ में कोई बीमारी तो नहीं है। जैसे शुगर हो तो बता दें मुझे, ताकि मैं उसी हिसाब से आपको अच्छी से अच्छी दवाई बता सकूँ। इसके अलावा अपने शहर का नाम लिखना मत भूलिए। तो आइए वीडियो की तरफ आते हैं कि आपने क्या चीज़ें लेनी है कि घर बैठे अपने नज़ले ज़ुकाम खांसी को दूर कर सकें। तो ये देखिए नाज़रीन, दालचीनी है जो कि सब लोग जानते हैं, आपके किचन में मौजूद है। और उसके बाद आपने सौंठ लेनी है, अदरक की सूखी हुई। ये भी सब लोग जानते हैं कि अदरक की सुखाकर ये सौंठ बनती है, जो कि मैं पहले भी बहुत सारी वीडियो में बता चुकी हूँ कि ये सौंठ आपके लिए बहुत कारआमद है कि सर्दी के मौसम में भी और गर्मी में भी कोई नुकसान नहीं है इसका। तो दालचीनी का आपने क्या करना है और सौंठ को हम वजन लेकर आपने इसका पाउडर बना लेना है, दोनों चीज़ों का। जब इसका पाउडर बन जाए तो इसका आपने क्या करना है, आपने 50-50 ग्राम लाकर इसका पाउडर बनाकर रख सकते हैं, इकट्ठा बनाकर रख लें, इसको मिला लें पाउडर बनाकर, या इसको लहदा-लहदा रख लें। अगर आप लहदा-लहदा रख रही हैं तो आपने क्या करना है, आधी चम्मच दालचीनी की, आधी चम्मच आपने अदरक, सूखी हुई सौंठ, इसकी आधी चम्मच मिलाकर आपने कहवा बनाना है। कहवा बनाकर छान कर आपने इसमें अपनी पसंद की चीनी मिलाकर आप पी सकते हैं। आप देखेंगे नाज़रीन, आपके घर बैठे ही किस तरह चुटकी से नज़ला ज़ुकाम खांसी दूर हो जाएगी। तो ये बहुत कारआमद नुस्खा, आपका किचन एक बहुत बड़ा दवाखाना है। आप अपने किचन में जाएं और चीज़ें लें और इस्तेमाल करें। आपको कहीं भी दवाई खाने की, शरबत पीने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि शरबत जो है जब पीते हैं तो हमें गनूदी आती है, हमें नींद आनी शुरू हो जाती है, हमारा जिस्म का अपने शुरू हो जाता है और हमारे बहुत सी बीमारियां हमें लग जाती हैं, जिससे जो हम जो है बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं और हम कोई काम नहीं कर पाते। अगर आप ये कावा बनाकर पी लेते हैं नज़ला ज़ुकाम का, तो खांसी का ये आपके लिए बेहतरीन रहेगा। मैंने तीनों चीज़ों को बीमारी को दूर करने के लिए बहुत ही अच्छा नुस्खा बताया है और मेरा आजमाया हुआ और आजमूदा है और बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया। मेरे भी घर में अगर बच्चे बीमार हो जाते हैं, मैं यही नुस्खा इस्तेमाल करवाती हूँ तो उनको बहुत फ़ायदा होता है। आप भी आजमा कर देखें, आप भी इंशाल्लाह ताला इस बीमारी से निजात पाएंगे और ये हमेशा के लिए आपकी बीमारी दूर हो जाएगी। कम से कम आपने 15 दिन तक ये नुस्खा बनाकर रोज़ाना रात को सोते वक्त आपने पीना है। अगर आपको मज़े का लगे तो आप सुबह भी पी सकते हैं, इसका कोई नुकसान नहीं है। तो नाज़रीन, खाने में भी आपने ज़रूर इस्तेमाल करना है। जैसे ही खाना आप बनाएं उसके ऊपर आपने जो है दालचीनी का पाउडर बनाकर रख लें और इसको रखा हुआ तो होगा आपके पास, आपने 2 चुटकी डालनी अपने खाने के ऊपर और सौंठ को भी डालकर आप खा सकते हैं और भी आपका खाना लजीज हो जाएगा और आपका फ़ायदा होगा, बादीपन ख़त्म हो जाएगा और आपकी जो है सारी बीमारी जिस्म की भी दूर हो जाएगी और दर्द भी ख़त्म हो जाएगी। जहाँ जहाँ आपके सीने में दर्द हो रहा है, खांसी करने से पीछे बैक साइड पे दर्द हो रहा है, या आपका जो है नाक साफ करने से जो बहुत ज़्यादा आपके बहुत कहते थे दूध बन गए हैं या आपकी हड्डी बढ़ गई, कुछ भी नहीं ऐसा होता, ये सिर्फ नज़ले की वजह से होता है। अगर आप ये कावा बना कर पियेंगे, आपकी जितनी भी मैंने बीमारियां बताई सब दूर हो जाएंगी, आप इंशाल्लाह ताला खुश हो जाएंगे और सुकून से अपने बाकी काम ज़िंदगी के कर सकते हैं। तो नाज़रीन, बीमारियां जो है अपने हाथ में, इंसान जब अपनी एहतियात नहीं करता तो अपने हाथ में होती है कि अपना हिफाजत करें, अपना एहतियात करें। आपको कभी भी जो है बीमारी नहीं आती। अगर आप जब जैसे ही आप लापरवाही करते हैं या आप अपनी हिफाजत नहीं करते, उसी वक्त ही बंदा बीमार होता है। ये हमारी अपनी लापरवाही होती हैं जिससे हम बीमार होते हैं। अगर आप थोड़ा सा परहेज़ कर लें, अगर इन बीमारियों को आने से पहले ही अपनी हिफाजत कर लें, तो आप कभी भी आप बीमार नहीं हो सकते। अगर खुदा न खास्ता बीमार अगर हो भी गया घर में, तो आपने इस नुस्खे को ज़रूर आजमाना है, ज़रूर इस्तेमाल करना है। घर बैठे ही अपने बच्चों को बनाकर देना है। ये बहुत ही कारआमद नुस्खे हैं जो मैं बताती हूँ और फ़ायदेमंद भी होते हैं। तो ये नाज़रीन, कोई इसकी बीमारी आपको नहीं लगेगी कि आप समझेंगे कि गर्म है हमें नुकसान हो जाएगा, नहीं। सारी सर्दियाँ आपने पी सकते हैं, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। कम से कम जो मरीज़ है उसको अपने 15-20 दिन बनाकर इसी तरह कहवा रोज़ाना आपने पिलाना है।
आप सब भी पी सकते हैं घर के अंदर रोज़ाना। रात को एक मामूल बना लें, इस तरह को कावा बनाकर पिएं। कभी भी आपको आइंदा आने वाली बीमारियां पर हमला नहीं करेंगी, जैसे कि नज़ला ज़ुकाम और खांसी की बीमारियां कभी भी आप पे हमला नहीं होगा अगर आप ये रोज़ाना एक बनाकर। चाय भी तो हम पीते हैं, इसी तरह अगर हम ये भी बनाकर पी लेंगे तो आपको कितना फ़ायदा होगा। तो नाज़रीन, इसके साथ ही मुझे दीजिएगा इजाज़त। अगर आपको मेरे मज़ीद नुस्खे हासिल करना चाहते हैं तो आप मुझे ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं, फेसबुक पेज और ग्रुप तो आप सब लोग जानते ही हैं। मज़ीद रहनुमाई के लिए विजिट करें, मेरी वेबसाइट है bajiparveen.com। तो इसके साथ ही मुझे दीजिएगा इजाज़त। इंशाअल्लाह कल मिलते हैं नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।